Hello, my dear kids. Welcome back to the Brain Root series by Amit Publishing House. Children, I am Vandana and we are learning English grammar, class 7th. So here is a book and the name of your book is Grammar Glitter Odyssey. And today we are going to start with chapter number 9. And do you know what is the name of the chapter? So the name of the chapter is Perfect Tense. The perfect tense show that an action has already been completed. Perfect tense क्या बताता है कि एक action जो है पहले ही complete हो चुका है. The word perfect means complete. Perfect का मतलब होता है completed. कोई भी काम हो चुका है. First comes present perfect tense and it is divided into three parts: affirmative, negative and interrogative. So affirmative, the rule of affirmative is subject plus has or have. And verb ki third form and then complement. In the negative sentence, we follow the rule of subject plus has have plus not plus verb ki third form and then complement. While we talk about interrogative sentences, the rule is has have plus subject plus not plus verb ki third form plus complement. And for question words, question word plus has plus have. Has have plus subject plus not plus verb ki third form and then complement. Present perfect tense is used. कहाँ कहाँ पे present perfect tense को use किया जाता है? When we are talking about the effects in the present and something that happened in the past. तो ये तब use किया जाता है जब हम किसी चीज का effect जो है present में है but वो चीज जो है past में start हुई थी. For example, I can't buy anything now. मैं कुछ भी अभी नहीं खरीद सकता. I have left my wallet at home. तो मैं घर से wallet भूला इसलिए आज मैं अभी मैं कुछ भी नहीं खरीद सकता. Next is to express an action which has recently been completed. ऐसे action को express करना जो अभी complete हुआ है. For example, they have not won the match yet. उन्होंने अभी तक match को नहीं won किया है. See, third point says to express completed action having some after effects. तो ये क्या करते हैं, ये completed actions, ऐसे completed actions के बारे में बता रहे हैं हमें जिसके कुछ बाद के after effects होते हैं. जैसे he has cut his thumb, उसने अपना अंगूठा काट लिया है. Next is to express an action completed in the past but whose time of completion is not definitely stated. To express an action, किसी action को ऐसे express करना which was completed in the past, जो past में हो चुका है but whose time of completion is now definitely stated, लेकिन उसका जो time of completion है वो अभी बताया जा रहा है. So I have experienced a low intensity earthquake. तो earthquake हो चुका है but उसका जो intensity है वो मैंने experience किया था. So that's why we have written it here. Now, the present perfect tense is never used with adverbs or phrases. जो present perfect tense है ना हम उसे adverbs के साथ use करते हैं और ना ही phrases of past time. Like yesterday, last minute, etc. तो इनके साथ हम present perfect tense use नहीं करते हैं. We do not say she has gone to the temple yesterday. तो yesterday के साथ हम has gone नहीं use करेंगे. We say she went to the temple yesterday. हम has gone की जगह went use करेंगे. Clear children? Now let's quickly do this exercise number A. Fill in the blanks with the present perfect tense of the verbs in bracket. Surya dash this jigsaw so many times that he could do it with his eyes shut. तो यहाँ पे do लिखा है तो हम क्या लिखेंगे, सूर्य के साथ आएगा has और do बन जाएगा done. Surya has done this jigsaw so many times that he could do it with his eyes shut. Next is my sister's husband dash her a diamond ring. So what will be the answer here? My sister's husband has bought
her a diamond ring. Next, third one is, he has been shouting so much that he dashed his voice. So he has lost his voice. Clear, children? So like this, complete the rest of the questions. Now the next topic that we are going to learn is past perfect tense. अभी हमने present perfect के बारे में पढ़ा, जिसमें हम has, have को use करते हैं and verb की third form use करते हैं. यहाँ पे अब हम पढ़ेंगे past perfect के बारे में. It is also divided into three parts: affirmative, negative and interrogative. So the first one, affirmative sentences, the rule we follow is subject plus had plus verb ki third form and then complement. Negative sentences mein hum use karte hain subject plus had not plus verb ki third form and then complement. And when we learn about interrogative sentences, we use had plus subject plus not plus verb ki third form and complement. Question word plus had plus subject plus not plus verb ki third form and then complement. So these are the rules to be followed in past perfect tense. Past perfect tense is used. Past perfect tense जो है कहाँ पे use किया जाता है? To describe an action completed before a certain action in the past. So किसी ऐसे action को describe करना जो complete हुआ था किसी दूसरे action से पहले. For example, I went to sleep when my friends had left. मैं सोने चला गया, went means गया, so ये भी past form में है. And when my friends had left, जब मेरे friends छोड़ के चले गए, तब मैं सोने को गया था. The verb representing the previous action is expressed through the past perfect tense. जो भी verb है वो represent करता है जो previous जो भी action हुए थे उसको, और किस में? Past perfect tense में. And the verb representing the subsequent action is expressed through the simple past tense. Now, what is the example? Let's see. He had visited many cities before he returned home. तो had visited और return आपको दोनों चीज़ें यहाँ पर देख रही हैं. So, now the past perfect tense is used with such verbs as hope, expect, think, believe or to indicate that a past hope or desire remained unfulfilled. So past perfect tense जो है इन सब cases में use किया जाता है. I had believed that I would win the tournament, but I did not. मैंने ऐसा believe किया था कि मैं tournament जीत जाऊँगा, but I did not. लेकिन ऐसा नहीं हुआ. So children, as we have learned past perfect tense, let's do exercise number B. Here we have to complete these sentences using the past perfect tense. Past perfect tense को use करके हमें इन sentences complete करना है. Are the most appropriate verbs from the box. तो box में से हमें choose करना है. Use shortened forms wherever you can. तो हमें क्या करना है? Short forms को भी use करना जहाँ पे भी हो सके. The first one is, the two of us dash not each other for several week. So the two of us had not seen. See का बन गया seen each other for several weeks. Second one is, after I dash a photograph, I put my camera on the beach. So after I take का बन जाएगा took. So after I had taken, after I had taken a photograph, I put my camera on the beach. We talked about the things we dashed during the past few weeks. So here we are going to write, we talked about the thing we do. So do ka ban jayega done. We had done during our past few weeks. Next, fourth one is, we walked off but I realized I dashed my camera on the beach.
सो यहाँ पे क्या आएगा फॉरगेट, तो क्या आएगा आई हैड फॉरगॉटन. वी वॉक्ड ऑफ बट आई रियलाइज आई हैड फॉरगॉटन माई कैमरा ऑन द बीच. सो नाउ चिल्ड्रन यू हैव टू कंप्लीट दीज क्वेश्चंस दैट आर लेफ्ट हियर फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 5 to 10. Now let's learn what is future perfect tense and what rules should we follow. So future perfect tense is again divided into 3 parts: affirmative, negative, and interrogative. Affirmative sentences are subject plus will plus have plus verb ki third form and complement. Negative sentences subject plus will plus not plus have plus verb ki third form and then complement. Interrogative sentence has will plus subject plus not plus have plus verb ki third form and complement, and question word plus will plus subject plus not plus have plus verb ki third form and then complement. Now future perfect tense is used. कहाँ कहाँ पे future perfect tense को use किया जाता है, किस किस cases में use किया जाता है. The first one is to express an action which is expected to be completed by a certain time in the future. सो ऐसे एक्शन को एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किया जाता है जो आगे जाके फ्यूचर में कुछ समय बाद कंप्लीट होने वाला है. फॉर एग्जांपल बाय द एंड ऑफ द ईयर ही विल हैव कंप्लीटेड ग्रेजुएशन, ईयर के एंड तक उसका ग्रेजुएशन पूरा हो जाएगा. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज टू एक्सप्रेस द स्पीकर्स बिलीव दैट समथिंग हैज ऑलरेडी हैपेंड बाय द प्रेजेंट टाइम. स्पीकर की बिलीव जो है उसको एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किया जाता है कि कुछ कोई भी चीज़ जो है पहले ही हो चुकी है प्रेजेंट टाइम में. फॉर एग्जाम्पल मोस्ट पीपल विल हैव सीन पिक्चर्स ऑफ द बोट ट्रेजेडी ऑन टेलीविजन. सो यहाँ पे विल हैव सीन का यूज किया जा रहा है कि बहुत सारे लोगों ने देखा होगा जो भी बोट ट्रेजेडी हुई थी टेलीविजन पे. द फ्यूचर परफेक्ट टेंस इज नॉर्मली यूज विद अ टाइम एक्सप्रेशन बिगनिंग विद बाय. जो फ्यूचर परफेक्ट टेंस है ये जो है नॉर्मली यूज किया जाता है विद टाइम एक्सप्रेशन, टाइम एक्सप्रेशन के साथ बिगनिंग विथ वाई, जो बिगनिंग विथ बाय सच एज बाय दैट टाइम बाय देन और बाय नेक्स्ट वीक. तो बाय वर्ड लगा होता है इस केस में. नाउ चिल्ड्रेन लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर सी. हियर वी हैव टू कंबाइन द फॉलोइंग पेयर बाय चेंजिंग देम इनटू फ्यूचर परफेक्ट टेंस. तो यहाँ पे कुछ सेंटेंस दिए गए हैं इन्हें हमें फ्यूचर परफेक्ट टेंस में लिखना है. द फर्स्ट वन इज द चिल्ड्रेन विल ईट ऑल द केक बिफोर देयर मदर कम्स. सो मम्मी के आने से पहले बच्चे जो क्या करेंगे केक को खा जाएंगे. सो वॉट वी विल राइट हियर द चिल्ड्रेन विल हैव ईच इन ऑल द केक्स बिफोर देयर मदर कम्स. तो यहाँ पे हो जाएगा विल हैव ईटन इन प्लेस ऑफ दिस अंडरलाइन वर्ड. सेकेंड वन इज द फायर विल डिस्ट्रॉय द होल बिल्डिंग बिफोर द फायरमैन अराइव. तो फायरमैन के आने से पहले जो है सारी बिल्डिंग जो है डिस्ट्रॉय हो जाएगी. तो हम क्या लिखेंगे विल हैव डिस्ट्रॉय. द होल बिल्डिंग. नेक्स्ट वन द पेशेंट विल डाई. So what we will write here will have died. The patient will have died before they reach the hospital. Now children, let's move on to question number D. Here you have to rewrite the following sentences in their negative and interrogative forms. सो यहाँ पे हमें सेंटेंसेस दिए गए हैं उन्हें नेगेटिव फॉर्म में भी हमें शो करना है और इंटरोगेटिव फॉर्म में भी शो करना है. सो हियर द फर्स्ट सेंटेंस इज ही विल हैव रीच्ड हिज हॉस्टल. सो यहाँ ये एक नॉर्मल सेंटेंस है, पहले हम इसे नेगेटिव में करते हैं. सो द सेंटेंस विल बी ही विल नॉट हैव रीच्ड हिज हॉस्टल. अब सेम सेंटेंस को हम इंटरोगेटिव में करेंगे. सो द सेंटेंस विल बी विल ही हैव रीच्ड हिज हॉस्टल एंड देन क्वेश्चन मार्क. Similarly, let's move on to the next one.
दे विल हैव रिटन एप्लीकेशन फॉर लीव. अब इसे हम करेंगे नेगेटिव में, तो दे विल नॉट हैव रिटन एन एप्लीकेशन फॉर लीव. हम बस यहाँ पे विल और हैव के बीच में नॉट लगा देंगे. बट वेन वी ट्रांसफॉर्म दिस सेंटेंस इंटू इंटरोगेटिव सेंटेंस, वॉट वी विल डू, हम विल को दे की पहले लगा देंगे. सो द सेंटेंस विल बी, विल दे हैव रिटन एन एप्लीकेशन फॉर लीव. सो लाइक दिस यू हैव टू चिल्ड्रेन राइट डाउन ऑल द रिमेनिंग क्वेश्चंस ऑन योर ओन. नाउ चिल्ड्रेन लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर ई. दी राइट दिस सेंटेंसेज यूजिंग द टेंस स्पेसिफाइड विद इन द ब्रैकेट. तो ब्रैकेट में कुछ टेंस दिए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग वी हैव टू मॉडिफाई दिस सेंटेंसेज. एटलीस्ट वन वर्ब विल बी चेंज, मेक अदर नेसेसरी चेंजेस. सो यर द फर्स्ट वन इज द बॉस अराइव्ड बिफोर द एम्प्लॉईज केम. सो द बॉस had arrived before the employees appeared. So we have changed this came word. Now the second one is the politician had just arrived for the meeting. इसे हमें करना है present perfect tense में, तो had की जगह पे हो जाएगा has. The politician has just arrived for the meeting. So complete these questions on your own. Now let's move on to F part. Change the following sentences as directed. तो इन sentences को हमें change करना है. Make other necessary changes. The doctor has just left the clinic. Present continuous tense में से हमें complete करना है. So the doctor has just left की जगह पे हो जाएगा the doctor is leaving the clinic. क्योंकि present continuous tense की बात हो रही है तो हो जाएगा is leaving the clinic. And पूरा sentence हो जाएगा the doctor is leaving the clinic. Second one is we have to complete this sentence in simple past tense. So we leave for London this evening. So यहाँ पे हो जाएगा leave की जगह हो जाएगा left. L-E-F-T left. We left for London this evening. So complete these questions on your own dear children. Now children let's learn what is letter writing. Letter is an important channel of communication between people who are geographically distant from one another. So letter जो है एक चैनल है कम्युनिकेशन का, एक दूसरे से बात करने का एक जरिया आप कह सकते हैं वो है दो लोगों के बीच में जो ज्योग्राफिकली डिफरेंट डिस्टेंट प्लेसेस पर रहते हैं, मीन्स जो दूर दूर रहते हैं ऐसे लोगों के बीच में आप लेटर को शेयर कर सकते हैं. इन अर्लियर टाइम्स व्हेन द टेलीफोन एंड ईमेल वर नॉट अवेलेबल, पहले क्या होता था पहले के टाइम में ना तो टेलीफोन था और ना ही ईमेल था. द ओनली मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन बिटवीन पीपल वॉज थ्रू लेटर, सिर्फ एक ही मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन था और वो सिर्फ वो लेटर से ही बात कर पाते थे. लेटर इज अ स्किल दैट हैज टू बी डेवलप्ड, लेटर एक स्किल है जो डेवलप करनी चाहिए. लेटर्स में बी ब्रॉडली क्लासिफाइड इनटू टू काइंड्स, लेटर को टू पार्ट्स में हम क्लासिफाई कर सकते हैं. फर्स्ट इज इनफॉर्मल लेटर्स एंड द सेकेंड वन इज फॉर्मल लेटर्स. इनफॉर्मल लेटर्स आर रिटन टू फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, ये फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को लिखा जाता है. सो इन्हें हम जो है ऐसे एक ईजी इनफॉर्मल स्टाइल में लिखते हैं. फॉर्मल लेटर्स आर रिटन बाई इंडिविजुअल्स टू ऑफिशियल्स एंड बिजनेस मैन. ये जो फॉर्मल लेटर है ये इंडिविजुअल्स और ऑफिशियल्स इंडिविजुअल्स लिखते हैं ऑफिशियल्स और बिजनेस मैन को. द फॉर्मेट ऑफ एन इनफॉर्मल लेटर, इनफॉर्मल लेटर जो हम अपने रिलेटिव्स को लिखते हैं. सो हियर यू कैन सी दिस इज द फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर. फर्स्ट वी राइट डाउन द राइटर्स एड्रेस, जो इस लेटर को लिख रहा है वो खुद का एड्रेस यहाँ पे लिखेगा. सो सबसे पहले आता है हाउस नंबर, फिर एरिया एंड देन स्टेट एंड पिन कोड. ये थ्री पॉइंट्स हमें ध्यान रखना है चिल्ड्रेन, और ये तीनों पॉइंट हमें एक एक लाइन में लिखने, मीन्स इट विल टेक थ्री लाइन्स ऑफ योर नोटबुक. आफ्टर दिस कम्स द डेट, डेट लिखनी है ऐसे डेट, फिर मंथ एंड देन ईयर. उसके बाद आएगा सैल्यूटेशन, वो है
माय डियर अंकल, जिसको भी आप ये लेटर लिख रहे हो उसका नाम लिख सकते हैं, डियर लगा सकते हैं। एंड हेयर कम्स द बॉडी, बॉडी में आप जो भी बातें आपको बोलनी है वो लिख सकते हैं। एंड आफ्टर दैट आपको लिखना है योर्स अफेक्शनेटली एंड देन योर नेम और सिग्नेचर, वॉट एवर यू से इट, यू हैव टू राइट डाउन योर फर्स्ट नेम हियर। बॉडी, वॉट इज बॉडी, वॉट यू वॉन्ट टू शेयर विथ, राइट योर एनी इंटरेस्टिंग वे, जो भी आप अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर करना चाहते हो उन सब चीज़ों को आप यहाँ पे इस बॉडी में लिख सकते हो। ऑर्गेनाइज अ कंटेंट इन 3 पैराग्राफ्स, और आपको कोशिश करना है कि आप जो भी लिख रहे हो उसे 3 पैराग्राफ्स में समराइज करो। नेक्स्ट यू कैन सी द फॉर्मेट ऑफ फॉर्मल लेटर, हियर ऑल्सो वी फर्स्ट राइट डाउन द राइटर्स एड्रेस, जो लेटर लिख रहा है वो अपना एड्रेस लिख रहा है, हाउस नंबर, देन लोकेलिटी एंड देन स्टेट एंड पिन कोड। नेक्स्ट कम्स द डेट, सिमिलरली जैसे हमने उधर लिखा था। नाउ वी आर राइटिंग दिस लेटर टू द एडिटर, मीन्स न्यूज़पेपर एजेंसी में जा रहा है तो वहाँ का जो मेन पर्सन है उसका वो कौन है, एडिटर है, तो उसका नाम लिखेंगे द एडिटर, फिर उसके न्यूज़पेपर का नेम लिखेंगे, जहाँ पे भी न्यूज़पेपर वहाँ का आप स्टेट का नाम डाल सकते हो। एंड आफ्टर दिस कम्स द सब्जेक्ट, क्या है, आप किस लिए वो एप्लीकेशन या फिर लेटर उसे लिख रहे हो, तो वो पूरा है आप कह सकते हो, एक छोटा सा हेडिंग बना के आपको यहाँ पे सब्जेक्ट में लिखना है। उसके बाद आता है सैल्यूटेशन, जिसमें हम डियर सर या फिर मैम बोलते हैं। देन अगेन कम्स द बॉडी ऑफ द लेटर। आफ्टर दिस यू हैव टू राइट डाउन द सब्सक्रिप्शन विच इज़ योर्स फेथफुली एंड देन यू हैव टू राइट डाउन योर फुल नेम हियर, आपको अपना पूरा नाम यहाँ पे लिखना है। बॉडी, राइट प्रॉब्लम्स, इफेक्ट्स ऑफ द प्रॉब्लम, आपको क्या करना है, जो फॉर्मल लेटर है उसकी जो बॉडी है उसमें आपको क्या लिखना है, जो भी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप ये लेटर लिख रहे हो वो लिखना है, क्या क्या इफेक्ट्स हैं उस प्रॉब्लम के वो लिखने हैं। इट शुड बी मिनिमम 3 पैराग्राफ्स, 3 पैराग्राफ्स तो होने ही चाहिए। गिव सजेशन एंड फर्दर कॉज ऑफ एक्शन, हमें सजेशन देना है कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। नाउ हियर यू कैन सी चिल्ड्रेन, देयर इज एन सैम्पल ऑफ informal letter in front of you, a letter to a friend thanking him for the gift she sent you on your birthday. तो आपके friend ने आपको birthday पे gift दिया है तो आप उसको thank you letter लिख रहे हो। So we will start from house number, then street name, then the name of the state, pin code we can write here. Then we have written the date, then हमने ये letter जो है रिया को भेजा है क्योंकि उसने मुझे gift भेजा था, तो हमने क्या लिखा, डियर रिया, हाउ आई मिस यू एंड योर जोक्स एंड प्रैंक्स ड्यूरिंग ब्रेक इन द स्कूल, मैं तुम्हें बहुत मिस करती हूँ या करता हूँ, एंड तुम जो भी जोक्स करती थी, प्रैंक करती थी, वो सब चीज़ों को हम बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। होप यू हैव सेटल डाउन इन योर न्यू स्कूल एंड मेड सम न्यू फ्रेंड्स, ऐसी आशा करते हैं कि हो सकता है तुम्हारे नए फ्रेंड्स बन गए हो स्कूल में। एंड गुड न्यूज़, मम्मी सेज शी वो मे परमिट मी टू विजिट यू इन दिल्ली ड्यूरिंग द समर वेकेशन, मम्मी ने बोला है कि वो मुझे तुम्हारे पास समर वेकेशन में आने देंगी दिल्ली। रिया, इट वॉज सो काइंड एंड थाटफुल ऑफ यू टू रिमेंबर माई बर्थडे, रिया बहुत ही अच्छा लगा कि तुम्हें मेरा बर्थडे याद था। योर कार्ड एंड पार्सल अराइव जस्ट एज आई वॉज गेटिंग रेडी टू कट द केक, तुम्हारा पार्सल तभी आया जब मैं केक को कट करने जा रही थी। I was delighted to get the personal note and stationery set. So, मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई क्योंकि तुमने मुझे एक क्या दिया था, पर्सनल नोटबुक दी थी और स्टेशनरी सेट भेजा था। जस्ट वॉट आई नीडेड, मुझे ये चाहिए था। एंड अ लॉक एंड की मीन्स आई कैन कीप इट सेफ फ्रॉम माई स्नूपिंग लिटिल सिस्टर, और उस जो है नोटबुक में एक लॉक की भी है जिससे मैं अपनी सिस्टर से उसे सेव करके रख सकती हूँ। Now I shall be able to jot down all my thoughts and days experience in that. अब मैं क्या करूँगी, अपने जो भी experience है उसे हम मैं इसमें जो है easily जो है capture करके रख सकती हूँ। Mummy, daddy and all our friends join me in sending you their love. तो मम्मी और डैडी जो है सब ने जो है मेरे से बोला है कि तुम्हें अपना प्यार दें। And hope my plans for the Delhi trip this summer materialize. तो मैं ऐसी आशा करती हूँ कि मेरा जो दिल्ली का जो ट्रिप है इस समर जल्दी से बने। योर लव श्रुति, तुम्हारी दोस्त श्रुति। सो चिल्ड्रन, लाइक दिस यू हैव टू राइट डाउन
and informal letter. Now children, as we have learned about informal letter, now let's look at an example of formal letter. यहाँ पे हमें एक formal letter का भी example दिया गया है. Let's read the question. Although the government has banned the use of loudspeaker, आपको पता है कि government ने loudspeaker के use को ban कर दिया है. ज़्यादा देर तक आप ज़्यादा रात तक loudspeaker वगैरह नहीं चला सकते. सम न्यूसेंस कंटिन्यू टू डिस्टर्ब द पीपल इन द ऑफ द एरिया. लेकिन फिर भी कुछ लोग हैं जो आपके लोग जो आपके लोकेलिटी है वहाँ पे न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हैं. मेक अ कंप्लेन अगेंस्ट देम टू द डीएम. आपको क्या करना है, डीएम से उनके लिए कंप्लेन करनी है. सो यू राइट डाउन योर एड्रेस फर्स्ट एंड देन द डेट. अब जिसको भी आप ये लेटर लिख रहे हो उसका नाम द डीएम, विच इज डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट. एंड कहाँ के डीएम है वो, बेंगलुरु के, तो बेंगलुरु लिखना है. फिर हमें लिखना है सब्जेक्ट. सब्जेक्ट में मैंने बताया था कि जो भी आप लेटर लिख रहे हो उससे रिलेटेड एक टॉपिक होना चाहिए कि आप वो लेटर क्यों लिख रहे हो. तो आपका जो सब्जेक्ट है वो है कंप्लेंट रिगार्डिंग न्यूसेंस ऑफ लाउड स्पीकर. तो आपने यहाँ पे पहले ही बता दिया कि मुझे जो कंप्लेंट करनी है लाउड स्पीकर जो है उससे जो भी न्यूसेंस क्रिएट होता है उसके रिगार्डिंग. नेक्स्ट यू हैव रिटन सर. यहाँ पे हमने डियर नहीं लगाया है, सिर्फ सर लिखा है. आई ऑन बिहाफ ऑफ द रेसिडेंट्स ऑफ माई लोकेलिटी, मैं अपने आसपास के जो भी रेसिडेंट्स हैं उनकी बिहाफ पे बोल रहा हूँ. वुड लाइक टू ड्रॉ योर काइंड अटेंशन टूवर्ड द न्यूसेंस ऑफ लाउड स्पीकर इन द सिटी इंक्रीजिंग डे बाई डे. हमारे आसपास के जो एरिया है वहाँ पे लाउड स्पीकर बहुत ज़्यादा ही शोर मचाता है और वो बढ़ता ही जा रहा है. They are used in temples and gurdwaras. ये क्या है, ये जो speakers हैं ये temple और gurdwaras में use किए जाते हैं. They are also used in marriage, jagran, meeting, rally and all sort of social, religious and other gatherings. तो ये जो speakers हैं इन सारी जगहों पर use किए जा रहे हैं. The poor students are the worst sufferers. जो भी गरीब बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा सफ़र करते हैं. They find it difficult to concentrate on their studies. सो ये जो बच्चे हैं ये अपनी स्टडीज़ पे कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं. फॉर द कॉमन मैन टू द नॉइज ऑफ लाउड स्पीकर इज़ वेरी इरिटेटिंग. कॉमन मैन जो भी हैं यहाँ पे उनके लिए भी ये जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग है. थिंक ऑफ दोज हु आर द पेशेंट्स ऑफ हाइपरटेंशन. उनके बारे में सोचिए जो हाइपरटेंशन के पेशेंट्स हैं. या और दोज हु स्लीप ऑन पिल्स, या ऐसे लोगों के बारे में सोचिए जो दवाई लेके सोते हैं. सो ऐसे बीमार लोगों के बारे में भी सोचिए. Therefore, योर गुड सेल्फ इज कॉर्डली रिक्वेस्टेड दैट सम चेक्स मस्ट बी पुट ऑन द यूज ऑफ लाउड स्पीकर. मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ. अब सेकेंड पैराग्राफ आपने स्टार्ट किया उसमें लिखा है आप उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हो कि कुछ चेक होना चाहिए इन स्पीकर्स पे on the use of loudspeakers in the city so that the residents can get a calm and peaceful atmosphere. ताकि ये जो residents हैं इनको एक बहुत ही ज़्यादा शांति भरा atmosphere मिल सके. To live in, a sure short action is solicited in this regard. मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप इसके regarding एक बहुत ही अच्छा short action या फिर solicited action लेंगे. Hoping for your diligent and favorable response. आपके response के लिए मैं आशा करता हूँ कि आपका response जल्दी आएगा. Thanking you. Last में आप क्या कर रहे हो, thank you ज़रूर लिखना है. Yours faithfully and your name. Now children, here we can see what all are the differences between the formal and the informal letter. फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर के बीच में क्या डिफरेंस है, किन चीज़ों पे हमें ध्यान देना चाहिए. द फर्स्ट वन यू कैन सी नेम जो है, डियर, मिस्टर, मिसेस, मिस लगा सकते हैं. यहाँ पे हाय, हेलो लिख सकते हैं. प्रीवियस कॉन्टैक्ट क्या है, दिस इज़ विथ रेफरेंस टू योर लेटर डेटेड, ऐसे लिख सकते हैं. एंड थैंक यू फॉर योर लेटर, यहाँ पे इनफॉर्मल लेटर में लिख सकते हैं. रीज़न फॉर राइटिंग, आई एम राइटिंग टू कनेक्ट विथ, ये लाइन हम यूज़ कर सकते हैं. And please note that. Asking for information, could you give me some information about, क्या आप मुझे कुछ information दे सकते हैं. And यहाँ पर हम लिख रहे हैं please send me. Request कैसे करना, I would be grateful if.
एंड यहाँ पे कैसे करना है, प्लीज कुड यू और कुड यू से लास्ट वन इज क्लोजिंग, आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू, रिगार्ड्स एंड बाय, टेक केयर. सो ये दीज आर द डिफरेंसेस. लास्ट इज कॉम्प्लीमेंट्री और क्लोज और सब्सक्रिप्शन, योर्स फेथफुली, योर सिंसियरली, और यहाँ पे हम योर्स लविंगली या फिर योर लविंग. सो इन चीज़ों का चिल्ड्रन हमें ध्यान देना है व्हेन वी आर राइटिंग द फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर्स. सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द एक्सरसाइज दैट इज गिवन इन योर बुक. फर्स्ट क्वेश्चन इज राइट अ लेटर टू योर म्युनिसिपल कमिश्नर ऑफ योर सिटी कंप्लेनिंग अबाउट अगेंस्ट द पुअर स्ट्रीट्स एंड रोड्स इन योर लोकेलिटी. तो आपको अपने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कमिश्नर को क्या करना है, लेटर लिखना है, क्योंकि आपके जो जो रोड्स वगैरह हैं आपकी लोकेलिटी में वो प्रॉपर कंडीशन में नहीं है. सेकेंड वन इज योर फादर हैज़ बीन ऑनर्ड रिसेंटली. आपके फादर को बहुत ज़्यादा जो है ऑनर दिया गया है, अभी रिसेंट की बात है, विच हैज़ मेड यू फील वेरी प्राउड ऑफ हिम, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहे हो. राइट अ लेटर टू योर एल्डर ब्रदर रिकाउंटिंग द एक्सपीरियंस. आप अपने एल्डर ब्रदर को लेटर लिखना है जिसमें आप अपने एक्सपीरियंस को बता रहे हो कि आपको कैसा लग रहा है. थर्ड वन इज राइट अ लेटर टू द लोकल पुलिस कंप्लेनिंग अबाउट अ थेफ्ट दैट टुक प्लेस द प्रीवियस नाइट. तो आपको अपने लोकल पुलिस को एक लेटर लिखना है जिसमें आप कंप्लेन कर रहे हो किसके बारे में, थेफ्ट के बारे में जो हुआ था अभी पिछली रात आपके नेबर के फ्लैट में. फोर्थ वन इज राइट अ लेटर टू योर मदर फॉर बोर्डिंग फ्रॉम बोर्डिंग स्कूल अबाउट द एक्टिविटीज देयर. तो आपको अपनी मदर को लेटर लिखना है जिसमें आप वहाँ पे बोर्डिंग स्कूल में जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है उनके बारे में बता रहे हो. सो यू हैव टू राइट डाउन दीज लेटर्स ऑन योर ओन चिल्ड्रन. सो आई विश यू हैव लर्न वॉट इज लेटर राइटिंग एंड वॉट इज इनफॉर्मल एंड फॉर्मल लेटर. आई विल मीट यू सून विथ अ न्यू वीडियो. टिल देन थैंक्स फॉर वॉचिंग.